Thanks to Guruma and each and every one of you present here. Actually, we were getting some opportunities to perform for you, Guruma, but my sincere thanks for inviting us to my favorite place, Rishikesh. So we are so happy for that, and my heartfelt thanks to Guruma for inviting us to perform for you all here. So I'm from Kerala. So we have a task to, because of this climate, we have some issues. So on the way from Kerala, we are traveling from Kerala from yesterday. So actually we are feeling very blessed to be here in one of our favorite places. And this is such a wonderful opportunity to sing for you all in this wonderful stage, wonderful ambience. Thank you all for joining us here. Thank you, Guruma, once again. We are going to start our concert with Ganesha Pancharatnam, written by Sri Adi Shankaracharya, in Raga Hamsadhvani. Thank you. जय गणेश जय गणेश पाहि मा जय गणेश जय गणेश रक्ष मा जय गणेश जय गणेश पाहि मा जय गणेश जय गणेश रक्ष मा मुदा करत मोदकं सदा मुक्ति साधक कलाधरावतं सकं विलासिनो जय गणेश पाहि मा जय गणेश जय गणेश रक्ष मा जय गणेश जय गणेश पाहि मा जय गणेश जय गणेश रक्ष मा न तेतराति भीकरं न वो हितार्क भास्वरं न मत्सुरारि निर्जरं न तालिका पदुद्धरं सुरेश्वरं
Next one is one of my favorite song of Guruma, Jai Jagadambe. So I'm dedicating this song to Guruma. Thank you. Jagadambe, Jaya Jagadambe, Jaya Jagadambe. Jagadambe, Jaya Jagadambe, Jaya Jagadambe. Jagadambe, Jaya Jagadambe, Jaya Jagadambe. Jagadambe, Jaya Jagadambe, Jaya Jagadambe.
Next, I'll be singing a few stanzas from Bhaja Govindam, written by Sri Adi Shankaracharya. Thank you. Yeah.
कुरुधन जन रुवन गरम हरति में शार काल सर्व कुरुधन जन रुवन गरम हरति में शार काल सर्व मायामयमिदं अखिलं संसार बहु दोस्तारे संसार
Next, I'll be singing a Mera Bhajan for you all. Hope you'll like it. Thank you.
द्रो
Next is a familiar song for you all. It's Jai Radha Madhav. So when I sing Hare Krishna, you can also chant with me. Jai Radha Madhav,
जय कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवर धारी, जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवर धारी, जय हरे कृष्णा
Krishna Krishna Hare Hare. Now it's your turn, you can sing.
Thank you, thank you. Next one is Rudrashtakam, written by Shri Tulasidas. Namami Shamishana Nirvana Rupam Vibhum Vyapakam Brahma Veda Swarupam Nijam Nirguna Nirvikalpam Nireham Chida Akashamakashavasam bhajeham Namami Shanishana Nirvana Rupa Vibhum Vyapakam Brahma Veda Swarupa Nijam Nirguna Nirvikalpam Nireham Chida Akashamakashavasam bhajeham Namaste.
ಕಾಲಾತೀತ ಕಲ್ಯಾಣ ಕಲ್ಪಾಂತಕಾರಿ ಸದಾ ಸಜ್ಜನಾನಂದ ದಾತ ಪುರಾರಿ ಚಿದಾನಂದ ಸಂತೋಹ ಮೋಹಾಪಹಾರಿ ಪ್ರಸೀದ ಪ್ರಸೀದ ಪ್ರಭೋ ಮುಖ
Next is a Telugu song written by Sri Annamacharya. It's specially asked by Guruma to sing this for you all. Thank you. Brahmamokate
ಚೋನಿ ಮುಂಚೋ ನಿದ್ರೆಯೊನೊಕತೆ ಅದನೆ ಬಂಟು ನಿದ್ರ ನದಿಯೂ ನೊಕತೆ ನಿಂಡಾರರ ಚೋನಿ ಮುಂಚೋ ನಿದ್ರೆಯೊನೊಕತೆ ಅದನೆ ಬಂಟು ನಿದ್ರ ನದಿಯೂ ನೊಕತೆ ಮೆಂಡೈನ ಬ್ರಾಹ್ಮಣುಡು Thank you, Guruma. Next, I'll be singing Nirvana Shatkam, written by Shri Adi Shankaracharya. Actually, the tune is composed by me, myself, and my father. च श्रोत्र जिह्वे न च घ्राण नेत्रे न च व्योम भूमिर्न तेजो न वायो चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम मनो बुद्धि अहंकार चित्तानि नाह न च श्रोत्र जिह्वे न च घ्राण नेत्रे न च व्योम भूमिर्न तेजो न वायो चिदानंद रूप शिवोहम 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 प्राण संपूर्ण वै पंच वायु नवा सप्त धातुर्नवा पंचकोश नवा पाणिपादम् न चोपास्तपायो चिदानंद रूप शिवोहम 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 शिवोहम
मे द्वेषरागौ न मे लोभमोह न मे वै मदो नैव मात्सर्यभाव न धर्मो न चार्थो न कामो न मोक्ष शिवानन्दरूप शिवोऽहं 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 न पुण्यं न पापं न सौख्यं न दुःखं न मन्त्रो न तीर्थं न वेदानयज्ञ अहं भोजनं नैव भोज्यं न भोत चिदानन्दरूप शिवोऽहं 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 न मे मृत्युशङ्का न मे जातिभेद पिता नैव मे नैव माता न जन्म न बन्धुर्न मित्रं गुरुर्नैव शिष्य चिदानन्दरूप शिवोऽहं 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 अहं निर्विकल्पो निराकाररूपो विभुत्वा च सर्वत्र सर्वेन्द्रियाणां न चासङ्गतं नैव मुक्तिं न मेय चिरानन्दरूप शिवोऽहं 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 शिवोऽहं
छोड़ दिया, नाम जपन क्यों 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 छोड़ दिया, क्रोध ना छोड़ा छोट ना छोड़ा, क्रोध ना छोड़ा झूठ ना छोड़ा, क्रोध ना छोड़ा झूठ ना छोड़ा, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, छोड़ दिया, क्रोध ना छोड़ा झूठ ना छोड़ा, क्रोध ना छोड़ा झूठ ना छोड़ा, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ छोड़ दिया, लाल रतन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ सुख पावे, जे सुमिरन ते अति सुख पावे, सो सुमिरन क्यों छोड़ दिया, सो सुमिरन क्यों छोड़ दिया, खालिस एक भगवान भरोसे, खालिस एक भगवान छोड़ दिया, तन मन धन क्यों ना
झूठ ना छोड़, रोग ना छोड़, झूठ ना छोड़, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, सत्य वचन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, नाम जपन क्यों छोड़ दिया, क्यों छोड़ शिकाराया।
Once again, my sincere thanks to each and every one of you for this wonderful support. We are going to conclude our concert with Kalinga Nartana Tillana. This is also specially asked by Guruma. So this is written by Shri Uthukada Venkata Subbaya Bhagavathar. Before that, I'd like to introduce the artist who accompanied us today. So on violin, Shri Ganaraj Karle. On mridangam is my father, Shri P.V. Anil Kumar. On tabla, Shri Prashant Shankar.
and extra percussions, Shri Shailesh Mara. Thank you all once again. I'm
ताक दिन तक
ताली बजाने को कहा था, खड़े हो गए, बताओ ये मेरे मूर्खानंद। अब समझ लग रही है कि हमने सूर्य गायत्री को क्यों बुलाया। सूर्य गायत्री का जो गाना है, भजन है, स्तोत्र है, बहुत कुछ, वो बाई चांस क्या है मेरे तक आया और मैंने सुना। और मेरा ख्याल है पिछले 15 दिन से हम गाड़ी में कहीं भी जाते थे तो ब्रह्म ओकटे, ये तेलुगु का है, किसी सभा में मैं सूर्य से कह रही थी कि तेरा ये वाला भजन सुन के हमने तेलुगु सीख ली। और जिस दिन मुझे लगेगा 100% सही है तभी गाऊंगी, नहीं तो उसके पहले नहीं गा सकते। यू नो, आई शुड डू जस्टिस विद दिस ब्यूटिफुल लैंग्वेज, बट दिस पर्टिकुलर वन भजन बिकेम रीजन फॉर मी टू एडमायर एंड लिसन अगेन एंड अगेन एंड इन्जॉय इट एंड नाउ ट्राइंग टू लर्न। लेट्स सी हाउ मच टाइम आई वुड टेक, आई एम नॉट दैट वेरी स्मार्ट, सी। सो एनी हाउ, सूर्य गायत्री, शी सच अ ब्लेस्ड गर्ल, यू अग्री? एंड आई थिंक सो मोर ब्लेस्ड आर हर पेरेंट्स, यू नो द फादर्स हु इज सो वंडरफुली प्लेइंग द मृदंगम एंड द मदर हु इज सिटिंग देयर विद हर यंगर सन। And putting a child who is just 5 years old into classical music learning, and the thing is, those who understand music, unfortunately in North, fewer and fewer people are dedicating to learn classical music. हमारे उत्तर भारत में थोड़ी सी कमी हो रही है, जो तो घरानों को सुनते हैं या क्लासिकल सुनते हैं वो बहुत थोड़ी माइनॉरिटी है। ज़्यादा लोग आजकल वो कि जैगुआर दिला देते, जुत्ती दिला देते, गुच्ची दिला देते, ऑल दैट नॉनसेंस। हाँ, भोग प्रवृत्ति के जो गीत हैं वो आज उत्तर भारत ज़्यादा सुनने लग गया। मैंने हालांकि बाद में मुझे पता चला
कि ये पहले भी कई बार ऋषिकेश में आई है. यू हैव परफॉर्म्ड हियर. Yeah, so I was told by a few swamis who said, oh, I have heard her when she was 8 years old or 10 years old. So I said, well, I'll be listening first time and we will be relishing what she does. And the beauty is, you know, ek hota hai bhav, ek hota hai gale si kalakari. Kai log gale se kalakari bahut achhi kar lete hain. पर वो जो भाव है ना, वो भाव मिसिंग हो जाता है. व्हाट शी डज इज शी हैज अ वंडरफुल ट्रेन्ड वॉइस बट शी पुट्स हर भाव इनटू दैट एंड दैट्स व्हाई व्हेन शी सिंग्स ब्रह्म ओकटे इट रियली साउंड्स दैट यस ब्रह्म इज एवरीवेयर. यस ब्रह्म इज इन एंड आउट बिकॉज देर इज समथिंग, यू नो, देर इज समथिंग कॉल्ड द एसेंस, द फ्लेवर्स of shastras, of devotion, of bhakti, and especially the Shankaracharya stotras are all in Sanskrit, and again our majority of people are going away from Sanskrit language. They are not trying to learn it. They are again going into, you know, the hip-hop and rapping music. Agar kisi ko rapping hi sunne ho, you know, if you are that fond of rapping, then I would dare you to sing Tillana. You know, ye jo last mein inhone gaya hai, the way the words are coming out of her mouth, you know, there is no speed breaker and it's coming and coming and coming and flow. Us flow aur usme suddenly usme bhav mein chale jana, uske pauses mein chale jana, uski, kyunki Sri Krishna Kali ke sir par naach naach rahe hai, to unke us nartan mein ताल भी है, उनके उस नर्तन में उन श्री कृष्ण का स्वरूप का वर्णन भी है कि जिसने मोर मुकुट लगा रखा है, जिसके पायल है, जिसके करधनी है, वो काली नाग के सिर पर नाच रहे हैं. तो वो नाच के जो बोल है, वो बोल कहे जा रहे, पर साथ ही साथ प्रभु के स्वरूप का वर्णन हो रहा है. और फिर उसको इतनी सुंदरता से, आई थिंक सो वॉट यू हैव संग नाउ इज डिफरेंट फ्रॉम वॉट्स अवेलेबल इन द यूट्यूब. दिस इज आई थिंक सो द कम्प्लीट मे बी एंड इट्स अ ब्यूटिफुल थिंग. वॉट देर आई हर्ड इज बिट शॉर्टर, दिस इज द लॉन्गर वर्जन. एंड और कितना सुंदर संगत, मैंने मृदंगम की और फिर बीच में मृदंग शांत हो जाती है और तबला जी आ जाते हैं. एंड वॉट ब्यूटिफुली ही प्लेज एंड वॉट अ ब्यूटिफुल, you know, accompaniment is happening. I really, really pray for you, dear Surya Gayatri, and I bless you. May God give you many, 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 many healthy years to live and sing and put this nectar in people's ears and give them this joy and give them this happiness. मैंने जहाँ जहाँ जाएगी इस तरह गाएगी तो कितनों के हृदय को भाव और भक्ति और प्रेम का अनुभव होगा. मैंने इससे कहा कि वन ऑफ द रीज़न फॉर कॉलिंग हर वॉज अपार्ट फ्रॉम लिसनिंग टू हर लाइव सिंगिंग विच इज़ सो डिफरेंट ऑब्वियसली फ्रॉम यू नो व्हाट यू हियर ऑन यूट्यूब, बट थैंक्स टू यूट्यूब पीपल ऑल्सो बिकॉज वी गॉट टू नो अबाउट दैट यू आर एग्जिस्टिंग समवेयर इन केरला एंड हियर आई एम लिसनिंग टू यू. And I enjoyed immensely, you know, all these people, Siddhi, Arshpreet, and Pratibha, because they have heard me, because I'm listening to her and I'm singing along. And I was saying, ab maja aa raha hai, bahut maja aa raha hai. You know, ek to naya language, phir tarika, phir bhav, phir sab kuch. मैंने कहा शायद इस बेटी को देख करके आपको ये लगे कि अपने बच्चों को शास्त्रीय संगीत में डालें, क्योंकि जब बच्चे शास्त्रीय संगीत सीखेंगे तो उनके जीवन में एक डिसिप्लिन आएगा, एक अनुशासन आएगा, वो चीज़ें, पैसे, ज्वेलरी, फैशन, कपड़ों के पीछे कम भागेंगे. जिसने 6 घंटा रोज रियाज करना हो तो वो इधर उधर का फिर दिमाग नहीं लगाएगा. दूसरा, ये सब जो बोल होते हैं, राग होता है, उसको समझने के लिए उसकी सरगम को, उनके पलटों को
तानों को याद करना पड़ता है. उतना याद करने का मतलब दिमाग में उतनी जगह बनानी पड़ेगी ना. देन देयर इज नो प्लेस लेफ्ट फॉर यू नो दिस फनी स्टफ विच द यंगस्टर्स गो थ्रू एंड इवन द ओल्डर जनरेशन इज स्टिल स्टक इन दैट. टू डू क्लासिकल म्यूजिक आई थिंक इट इज लाइक जस्ट भक्ति जस्ट मेडिटेशन ओनली बिकॉज यू सिट फॉर दैट मेनी लॉन्ग आवर्स यू लिसन टू तानपुरा and you tune your mind and your sound to that tanpura and then you have to create the beauty and have to find the shrutis in between two swaras and you have to put your heart into it. You can't do this with the monkey mind. You have to have a very meditative mind. जब वो ध्यान वाला मन होगा तो ही एकाग्रता राग को समझने की, राग की श्रुतियों को समझने की, राग के पलटे समझने की, ताने समझने के लिए, आलाप समझने के लिए, वो सब याद करना पड़ता है और उसका अभ्यास करने के लिए उतना गले के ऊपर भी काम करना पड़ता है. तो ये साधना है, ईश्वरीय साधना है. संगीत मनोरंजन नहीं है. हमारा भारतीय शास्त्रीय संगीत साधना है, ईश्वर की आराधना है. और ये आराधना जो करते हैं वो मेरी दृष्टि में संत ही होते हैं. तो आज तो ये जब इतना प्यारा गाया है ब्रह्म उकटे, अब सामने से सुना इतना अच्छा लगा तो मुझसे नहीं रहा गया, तो हमने अपनी रुद्राक्ष की माला जो है इसके कंठ में डाली. भगवान शिव का आशीर्वाद, प्रभु शंकर का यह आशीर्वाद है रुद्राक्ष. और ये प्यार है, यह हमारा आशीर्वाद है, ये हमारी हृदय से उठती हुई आशीष है. दैट मे सूर्य यू नो शाइन लाइक अ सूर्य एंड इल्यूमिनेट एवरी हार्ट एंड एवरी ईयर हु हियर्स हर. एंड सी I actually don't know much about her, the family and other things, but from what I have seen, you know, in the videos and all that, and I'm very sure about her music, her dedication to music has given her fame, has given her popularity, has given her recognition, has brought her awards and accolades, has brought her so much of appreciation, respect from everybody. People are thirsty and hungry for all these things, but if you do just your music sadhana properly, God gives you everything just through your music. Whatever you desire, you will get that. अभी एक आदमी इंजीनियर, एक लड़का लड़की इंजीनियर बनते हैं, वो भी 3-4 साल लगाते हैं, फिर उनको भी अच्छे पे पैकेज मिल जाते हैं, फिर वो अमेरिका भी और सेटल हो जाते हैं. पर मैं अभी वाशिंगटन में थी, कैलिफोर्निया में जब जाओ बड़े इंजीनियर को मिलती हूँ, बेचारों के बुरे ही हाल है. पैसे तो हैं, रात को नींद नहीं है, फ्रिज में खाना तो है, पेट में भूख नहीं है, ऊपर से डॉक्टर कहते कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, बंद करो. हाँ, पैसा है, जो चाहे खरीद ले, बट चीनी बंद हो गई, नो शुगर, नो फ्राइड, नो आउटसाइड फूड, एंड इफ यू वांट टू लिव देन यू हैव टू फॉलो, अदरवाइज यू विल डाई. सिंपल, यू नो, यू विल डाई. वेल, द वेस्टर्न डॉक्टर माइट नॉट से दिस ब्रूटली, बट इफ इट इज सम आयुर्वेद आचार्य, वो डेफिनेटली से मरेगा तू अगर ये खाएगा तो. सो दे हैव मनी, बट देन दे डोंट हैव हेल्थ एंड दे डोंट हैव पीस ऑफ माइंड. This girl, with the inspiration and teaching and support of her parents, worked hard on listening to music. Now, she could have easily gone into commercial music. Kerala and South Indian films are doing so much these days. You know, everybody knows Rajamouli. We were in Hyderabad one time. And we had to take a halt at a hotel to freshen up, to go somewhere. Purnanand was with me. He went into washroom. Those days he was not a sannyasi, so he was wearing a regular clothes with the t-shirt and the pant. Then somebody, you know, in the bathroom caught him and he said, "You are Rajamouli."
this one. He said, are you Rajamouli? He said, no, I am not Rajamouli. But you look like Rajamouli. Are you sure you are speaking truth to me? He said, of course I am speaking truth. I am not Rajamouli. I have nothing to do. You know, the Bahubali came in those days and it was so famous and we had no idea. He told me, who is Rajamouli? I said, I don't know. He said, you know everybody. But I said, I don't know who this person is. With this voice training, she could have easily gone into, you know, Telugu cinema, Kannada cinema, this cinema, that's, there's no harm in singing in, you know, that type of music. But she is dedicating her life for singing stotras of Adi Shankaracharya. And now, you know, in this 5-day retreat, I am talking on Adi Shankaracharya. And I did the Sadhana Panchakam. And what a beautiful, glorious the end is happening with Surya Gayatri singing so many Shankaracharya's stotras. Bahut sahi baitha. बहुत सुंदर रहा बहुत आशीर्वाद आपके पिताजी को इतना सुंदर आप बजाते हैं आप सब महानुभाव जितने आए हैं वंडरफुल वायलिन एंड आई वाज वंडरिंग व्हाई टू वायलिन्स व्हाई ट्यूनिंग डिफरेंट डिफरेंट ओके सो आई वाज वंडरिंग व्हाई टू ओके तो आप सबको अगर दिल को अच्छा लगा तो ताली वादन से इनको बताइए कितना अच्छा लगा और ये बेटी कहां से आ रही है जहां आदि शंकराचार्य ने जन्म लिया था व्हाट अ ब्यूटीफुल कोइंसिडेंस जहां आदि शंकर जन्मते हैं जिस राज्य में केरला में उसी राज्य में इस पुत्री का जन्म होता है और इतना सुंदर कार्य कर रही है मैं ये समझती हूं कि आज की तारीख में मैंने ये बात मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से भी कही थी कि शिवराज चौहान जी ने जो काम शुरू कराया आदि शंकराचार्य व्याख्यान माला चली थी कोई 2 साल पहले कोविड से पहले और मैं भी उनके 2 कार्यक्रमों में गई थी और उन्होंने शहर शहर में यूनिवर्सिटी कैंपसेस में शंकराचार्य के ऊपर प्रवचन करने वाले लेक्चर करने वाले प्रोफेसर्स डॉक्टर्स और बहुत से स्वामियों को बुलाया था एक कार्यक्रम हमारा जो जबलपुर में था तो आई थिंक सो आई मिस्ड यू अ डे बिकॉज मुझे पता चला कि कोई आ रही हैं कोई गाएगी तो मैं आई थिंक सो फाइनल डे आई अराइव्ड इन जबलपुर एंड बाय द टाइम शी हैड लेफ्ट एंड आई हैड नॉट इवन हर्ड अबाउट यू एट दैट टाइम सो एनी हाउ वो जो कार्यक्रम शुरू हुआ था कि शंकराचार्य के विषय में बोध ज्ञान सबको मिले तो हमने मन में ये सोचा कि उनके जो समस्त प्रकरण ग्रंथ है मैं सबके ऊपर चर्चा करूँगी 4-5 पे तो हम कर चुके थे पहले फिर यही सोच के पिछले 2 साल से दिग्दृश्य विवेक अपरोक्ष अनुभूति ये सब ग्रंथों को लिया और अभी इस शिविर में साधना पंचकम को पूरा किया तो ये हम सबका सौभाग्य है कि ऋषिकेश जैसी पुण्य नगरी में बैठ करके ये 5 दिन इतना बढ़िया सब विचार विमर्श हुआ समझना समझाना हुआ ध्यान हुआ और क्या बोलते द क्रीम द चेरी ऑन द क्रीम केक बस सूर्य गायत्री विश्वेश्वरा